कहते थे जब सन 88 में सैलाब आया था तो दरिया रावी का पानी पुल के साथ लगता था। तो अभी इतना पानी नहीं है, लेकिन आवाम का जमने के पीर माशाल्लाह पानी को देखने के लिए, क्यों, इसलिए कि ये मुद्दतों बाद इस तरह का पानी देखने में नज़र आता है। लास्ट ईयर भी इसी तरह पानी यहाँ से गुज़रा था, इस साल भी 2025 में भी पानी यहाँ से गुज़र रहा है। और आप पानी को देख के एंजॉय करें, लेकिन ख़तरे की कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेनी कि भाई सैलाब आ गया, लाहौर बह गया, जैसा कि मीडिया हाइप क्रिएट कर देता है। ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल रिलैक्स रहें आप लोग। ओके।